हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू एसी टेक्नोलॉजी। आज का इस सेशन में हम लोग सीखने जाएंगे कोई भी एक डेस्कटॉप पीसी को असेंबल कैसे किया जाता है या बिल्ड कैसे किया जाता है। तो एक क्लास के बाद आप लोग आसानी से एक पीसी को असेंबल कर सकते हैं। आपका पास पीसी असेंबल का सारे कंपोनेंट्स होगा या पार्ट्स होगा। तो एक पीसी असेंबल के लिए क्या क्या चाहिए? एक मदरबोर्ड चाहिए। आप जो प्रोसेसर से आपका पीसीबी बनाएंगे, आप जो प्रोसेसर यूज करके आपका डेस्कटॉप को असेंबल करेंगे या जो कॉन्फ़िगर का आप प्रोसेसर लेंगे, उसी का हिसाब से आपको मदरबोर्ड भी लेना होगा। तो हम लोग एक डुअल कोर का G31 का मदरबोर्ड लिया। उसके बाद आपको उसी का हिसाब से एक प्रोसेसर भी चाहिए। इसके बाद स्टोरेज डिवाइस, उसके लिए आपको एक हार्ड डिस्क चाहिए। ये परमानेंट स्टोरेज डिवाइस है। इसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम्स, ड्राइवर्स, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स, सारे फाइल परमानेंटली स्टोर रहता है। इसके बाद और एक डिवाइस चाहिए, रैम। देखिए एक रैम है, DDR2 2 GB का रैम है। ये भी इम्पोर्टेंट पार्ट्स है कोई भी कंप्यूटर सिस्टम का। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक प्रोसेसर है। ये देखिए एक प्रोसेसर भी चाहिए। उसके बाद एक कूलर फैन चाहिए। ये देखिए कूलर फैन, ये भी आपका प्रोसेसर का हिसाब से ही आता है। अलग अलग प्रोसेसर का अलग अलग कूलर फैन होता है। इसके बाद कंप्यूटर सिस्टम को रन करने के लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, पावर सप्लाई या SMPS, वो भी आपको चाहिए। ये देखिए इस तरह का एक बॉक्स होता है यार, बहुत सारा कलर्ड वायर निकाला हुआ रहता है। इसको SMPS बोलता है, कंप्यूटर सिस्टम का मेन पावर सप्लाई। उसके बाद हार्ड डिस्क कनेक्ट के लिए केबल चाहिए, SATA केबल। आपका हार्ड डिस्क SATA होगा तो आपको SATA केबल, या पाटा हार्ड डिस्क होने से पाटा केबल चाहिए। अभी सारे कंप्यूटर में SATA हार्ड डिस्क ही यूज़ होता है। इसके बाद ये देखिए एक पेस्ट दिख रहा है, तो ये थर्मल पेस्ट है या कूलर पेस्ट है। प्रोसेसर का ऊपर दिया जाता है प्रोसेसर का हीट मेंटेन करने के लिए। और कुछ स्क्रू चाहिए जो पूरा कैबिनेट में सब फिट करने के लिए, और एक आपको कैबिनेट चाहिए। ये देखिए इसको कैबिनेट बोलते हैं। ये कैबिनेट में ही सारे मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क, पावर सप्लाई सब कुछ फिट करके एक पीसी को बिल्ड किया जाएगा। ये देखिए इसको कंप्यूटर कैबिनेट या केस बोला जाता है। ये देखिए सारे ब्लैंक दिख रहा है, इसमें ही हम लोग सारे डिवाइस को फिट करेंगे। चलिए फर्स्ट स्टेप में हम लोग मदरबोर्ड में प्रोसेसर को इंस्टॉल करेंगे। इसके लिए ये देखिए प्रोसेसर का ये सॉकेट है, यहाँ पर प्रेस कीजिए, ऊपर का कवर हट जाएगा। अभी इसमें प्रोसेसर फिट करेंगे। ये देखिए इसको प्रोसेसर बोला जाता है। ये इंटेल डुअल कोर का प्रोसेसर है। ये देखिए यहाँ पर भी एक काट है और यहाँ पर भी एक काट है। उसी तरह प्रोसेसर सॉकेट में भी एक काट रहेगा, वो देख के आप लोग को इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये देखिए प्रोसेसर सॉकेट का यहाँ पर है, ये देखिए, और यहाँ पर देखिएगा ये पिन बचा के आप लोग यूज़ कीजिएगा। ये पिन बैंड हो जाने पर हो सकता है आपको मदरबोर्ड भी ख़राब हो जाए। ये देखिए एक घाट में हम लोग बैठा दिया। उसके बाद उसका कवर को डाल के हम लोग थोड़ा ज़्यादा प्रेस करके लॉक को यहाँ पर लगा दिया। देखिए ये प्रोसेसर यहाँ पर फिट हो गया। अभी प्रोसेसर में थर्मल पेस्ट डालते हैं हीट एब्जॉर्ब के लिए। थर्मल पेस्ट डाल दिया। अभी हम लोग इसमें कूलर फैन फिट करेंगे। ये देखिए कूलर फैन है और यहाँ पर भी 4 होल है। एक होल में हम लोग एक कूलर फैन को बैठा देंगे। इसके बाद स्क्रू ड्राइवर यूज़ करके इसको टाइट करेंगे।
जब तक कंप्लीट टाइट ना हो आप लोग इसको टाइट कर लीजिएगा, लूज नहीं होना चाहिए। ये देखिए अभी हम लोग ये फैन को फिट कर दिया। अभी फैन का कनेक्टर लगाएंगे फैन में सप्लाई देने के लिए। देखिएगा हर मदरबोर्ड में इसी तरह एक पिन रहता है ये सॉकेट डालने के लिए। ये देखिए इसको कूलर फैन कनेक्टर बोला जाता है। तो फैन का भी कनेक्शन हो गया। अभी हम लोग रैम डालेंगे। ये देखिए रैम का नोच पॉइंट होता है और रैम स्लॉट में भी नोच पॉइंट होता है। तो ये नोच पॉइंट देख के हम लोग डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा ज़्यादा प्रेशर देंगे। देखिए रैम फिट हो गया। अभी आपका मदरबोर्ड कंप्लीटली कॉन्फ़िगर हो गया। अभी इसमें हम लोग हार्ड डिस्क लगाएंगे। ओपनली एक बार हम लोग स्टार्ट करके देखेंगे। ये देखिए हार्ड डिस्क है। हार्ड डिस्क का पीछे शाटा कनेक्टर है, मतलब इसमें शाटा केबल लगेगा। ये देखिए शाटा केबल डाल दिया और मदरबोर्ड में भी शाटा पोर्ट रहता है, इसमें हम लोग हार्ड डिस्क का शाटा पोर्ट डाल दिया। आपका हार्ड डिस्क का कनेक्ट हो गया। अभी एसएमपीएस से पावर देंगे। ये देखिए एसएमपीएस, यही एसएमपीएस से हम लोग मदरबोर्ड और हार्ड ड्राइव में कनेक्शन देंगे। ये देखिए एसएमपीएस का 24 पिन का ATX पावर कनेक्टर है। देखिए जो पावर कनेक्टर है ये वाला मदरबोर्ड का पावर कनेक्टर में जाके लगेगा। ये देखिए यहाँ पर एक लॉक है। मदरबोर्ड में भी उसी तरह एक लॉक मिलेगा, वो जगह देख के आप लोग फिट कर दीजिएगा। ये देखिए इस तरह फिट कर दीजिए, मदरबोर्ड में लगा। इसके बाद मदरबोर्ड में प्रोसेसर का सप्लाई मतलब V कोर सेक्शन का सप्लाई देना पड़ेगा। तो इस तरह 4 पिन 12 वोल्ट ATX पावर कनेक्टर होगा। ठीक है, इसको ठीक 4 पिन का इस तरह होता है एक पावर कनेक्टर। देखिए ये जो पावर कनेक्टर देख रहे हैं इसमें इस तरह का 4 पॉइंट रहता है, तो उसमें इसको डाल देना होता है। ये देखिए ये लग गया है। इसके बाद हार्ड डिस्क में भी तो पावर देना होगा, तो हर एसएमपीएस में इस तरह का एक कनेक्टर आता है, शाटा पावर कनेक्टर। ये हार्ड डिस्क में लगता है, हार्ड डिस्क को सप्लाई देने के लिए यूज़ किया जाता है। ये देखिए अभी हार्ड डिस्क में शाटा पावर कनेक्टर लगा देते हैं। तो इस तरह हम लोग कैबिनेट छोड़ के एक पीसी को असेंबल किया। तो अभी हम लोग इसमें पावर देके देखेंगे ये मदरबोर्ड ऑन होता है कि नहीं। अभी हम लोग एसएमपीएस में पावर डालेंगे। देखिए पावर केबल डाल दिया एसएमपीएस में। इसके बाद हम लोग मदरबोर्ड को ऑन करके देखते हैं। हर मदरबोर्ड में जो फ्रंट पैनल है, हम लोग डेस्कटॉप पीसी का कैबिनेट में देखते हैं ना, पावर स्विच, रीसेट स्विच, हार्ड डिस्क एलईडी, पावर एलईडी, उसका कनेक्शन तो रहता है, उसको फ्रंट पैनल बोला जाता है। तो फ्रंट पैनल में हम लोग पावर स्विच पॉइंट में शॉर्ट करेंगे। ये देखिए फैन घूमने लगा, तो इसका मतलब आपका एक कंप्यूटर आउटसाइड में असेंबल सही हुआ। अभी इसको कैबिनेट में डाल के कंपनी को रेडी कर देना ही है पीसी असेंबल। अभी हम लोग कैबिनेट में सारे डिवाइस को कनेक्ट करके एक पीसी को रेडी करेंगे। आई होप आप लोग को ये सारे कनेक्शन समझ में आया। आप लोग अगर कोशिश करेंगे ये सब डिवाइस मैनेज करके कंप्यूटर असेंबल के लिए जो सब डिवाइस इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग भी इजीली कर पाएंगे ये वीडियो के बाद। देखिए आप लोग देख पा रहे हैं कैबिनेट है। तो ये कैबिनेट में हम सारे डिवाइस को फिट करके अभी असेंबल करेंगे। ये देखिए यहाँ पर बहुत सारा केबल दिख रहा है। देखिए एक केबल में USB लिखा है, देखिए एक केबल में ऑडियो लिखा है। तो सामने जो 3 पॉइंट आप लोग को देखने को मिलेगा, एक ग्रीन कलर का, एक पिंक कलर का और एक ब्लू कलर का, वो ऑडियो पोर्ट है। तो वो ऑडियो पोर्ट का एक कनेक्शन है जहाँ पर ऑडियो लिखा है। और एक देखिए USB लिखा है, आप लोग को दिख रहा है शायद, USB लिखा है। तो सामने जो USB पोर्ट रहता है वो USB पोर्ट का कनेक्शन है। और कुछ देखिए
यहाँ पर और कुछ केबल दिखेगा, ये देखिए यहाँ पर, ये सब क्या है, सामने का रीसेट स्विच है, ये देखिए ये पावर स्विच है, और हार्ड डिस्क एलईडी, पावर एलईडी, ये सारे कनेक्शन। सामने जो रीसेट स्विच, पावर स्विच और 2 एलईडी जलते हैं, मतलब 2 इंडिकेटर जलते हैं, वो सब का कनेक्शन है। ये मदरबोर्ड में ही फिट करना होता है। हम लोग पहले ही मदरबोर्ड में सारे डिवाइस को फिट करना देख लिया, प्रोसेसर, फैन, रैम, ठीक है। अभी हम लोग फ्रंट पैनल कनेक्शन देखेंगे। फ्रंट पैनल कनेक्शन मतलब मदरबोर्ड में जो कनेक्शन रहेगा फ्रंट पैनल का। तो आप लोग वॉच कीजिएगा, कोई भी मदरबोर्ड में जो जगह में एक पैनल और कुछ पिन रहेगा, जैसे 9 पिन ऊपर नीचे मिला के 9 पिन रहेगा, एक पैनल या फ्रंट पैनल कुछ भी लिखा रहेगा, तो वो सब जगह में हम लोग को ये सब वायर लगाना होता है, सामने का जितना पावर स्विच, रीसेट स्विच। तो ये मदरबोर्ड में हम लोग उसी का हिसाब से एक एक करके फिट करेंगे। और कौन सा पिन में कौन सा पॉइंट लगाना है या कौन सा कनेक्टर लगाना है, मदरबोर्ड में भी कोई भी जगह में ये प्रिंट किया हुआ रहेगा या इंडिकेशन दिया हुआ रहेगा। आप लोग मदरबोर्ड ढूंढने से मिल जाएगा। फ्रंट पैनल का अलग से क्लास दे देंगे, जिसमें आप लोग को क्लियर हो जाएगा ये फ्रंट पैनल का कनेक्शन कैसे लगाया जाता है मदरबोर्ड में। अभी हम लगा देते हैं, देखिए। फर्स्ट लगाते हैं पावर स्विच, हमको पता है तो हम लोग इजीली इसमें लगा देते हैं। देखिए पावर स्विच, इसके बाद रीसेट स्विच कनेक्शन, ये देखिए रीसेट स्विच का कनेक्शन डाल दिया। अभी पावर एलईडी का कनेक्शन डालेंगे। ये देखिए पावर एलईडी का प्लस माइनस होगा, आप लोग को प्लस माइनस देख के ही लगाना होगा। पावर एलईडी लगा दिया। अभी हार्ड डिस्क एलईडी, HDD एलईडी, ये भी लगा दिया। चलिए आपका फ्रंट पैनल का कनेक्शन हम लोग लगा दिया। अभी मदरबोर्ड में USB केबल का कनेक्शन डालेंगे। फ्रंट USB, मदरबोर्ड में कोई भी जगह में एक USB या USB कुछ भी लिखा है वहाँ पर ये लगेगा, ये जो सॉकेट है ये लगेगा। चलिए अभी लगा देते। तो हम लोग को यहाँ पर USB मिल गया, तो अभी हम लोग इसमें USB को इंस्टॉल कर देते हैं, USB कनेक्टर को। चलिए लगा दिया। अभी मदरबोर्ड में ऑडियो, देखिए ऑडियो दिख रहा है, जो जगह में एक ऑडियो या ऑडियो का कनेक्शन होगा वहाँ पर इसको लगा देना है। यहाँ पर हम लोग को मिला ऑडियो, तो लगा दिया। देखिए मदरबोर्ड में सारे वायर कनेक्शन हम लोग कर दिया। फ्रंट का जो है ये कंप्लीट हुआ। ये देखिए एक बैक पैनल कवर आता है, ये हर मदरबोर्ड का साथ आता है। तो आप लोग कैबिनेट का पीछे इसको लगा दीजिएगा। देखिए ये मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड का हिसाब से ही आता है। देखिए ये बैक पैनल में लग जाएगा, तो देखिए यहाँ पर फिट हुआ। तो यही पोजीशन में आप लोग इसको लगा देंगे। इसको लगाया कैसे जाता है हम लोग देख लेते। ये देखिए ये इस हाथ से यहाँ पर डाल दीजिएगा और लॉक करके टाइट कर दीजिएगा, आपका ये फिट हो जाएगा। ये देखिए फिट हो गया। तो इसमें अभी मदरबोर्ड बैठाएंगे। देखिए तो इसमें अभी हम लोग मदरबोर्ड डाल देते कैबिनेट में। देखिए मदरबोर्ड का घाट का हिसाब से हम लोग एक कैबिनेट में डाल रहे हैं। ये देखिए, देखिए कैबिनेट में मदरबोर्ड डाल दिया। अभी हम लोग स्क्रू से इसको टाइट करेंगे। ये देखिए इस तरह का स्क्रू होता है जिससे हम लोग मदरबोर्ड को कैबिनेट में फिट करेंगे। चलिए फिट कर दिया। और एक स्क्रू डाल के यहाँ पर भी टाइट कर देते हैं। यहाँ पर और एक स्क्रू डालते हैं।
देखिए मदरबोर्ड एकदम टाइट हो गया कैबिनेट का सर, मदरबोर्ड सही से बैठ गया। देखिए अभी पावर सप्लाई को मदरबोर्ड में इंस्टॉल करेंगे। देखिए अभी जो काम है कैबिनेट में हम लोग SMPS डालेंगे, पावर सप्लाई डालेंगे। हर कैबिनेट में देखिएगा ऊपरी हिस्सा में, मतलब ऊपर में एक जगह रहता है, तो ये जगह में ही हम लोग SMPS को डालते हैं। मतलब ये जगह रहता है SMPS डालने के लिए। देखिए SMPS है कैसे डाला जाता है। देखिए इस तरह बैठा दीजिए SMPS को, तो यहाँ पर ला दीजिए। ये देखिए ये चारों पॉइंट में आपको एक स्क्रू का होल दिख रहा है। ये देखिए तो यहाँ पर हम लोग स्क्रू से फिट कर देंगे SMPS को। ये देखिए एक एक करके हम लोग स्क्रू इसमें डाल रहे हैं। अभी कैबिनेट का सब SMPS फिट हो गया। अभी हम लोग हार्ड डिस्क डालेंगे। ये देखिए हार्ड डिस्क को कैबिनेट में डालेंगे। कैसे डालना है, कैबिनेट जब सीधा रहेगा उसका ऊपर साइड में हार्ड डिस्क का ऊपरी हिस्सा रहेगा। और देखिए हर कैबिनेट में ये देखिए ये सब घाट होता है। ये देखिए ये सब घाट होता है, यही सब जगह होता है हार्ड डिस्क लगाने के लिए। चलिए हम लोग अभी हार्ड डिस्क को बैठाते हैं। अभी हम लोग हार्ड डिस्क को स्क्रू से टाइट करते हैं। हार्ड डिस्क कैबिनेट में टाइट हो गया। और भी थोड़ा टाइट कर देते। ये देखिए हार्ड डिस्क कैबिनेट में टाइट हो गया। अभी हार्ड डिस्क का कनेक्शन डालेंगे। ये देखिए पावर कनेक्टर है हार्ड डिस्क का, इसको पहले हार्ड डिस्क में डाल देते हैं। ये देखिए पावर कनेक्टर डाल दिया। अभी शाटा कनेक्टर भी हार्ड डिस्क में डाल देंगे। शाटा कनेक्टर डाल दिया। मदरबोर्ड का शाटा पोर्ट में शाटा कनेक्टर को डाल देंगे। ये देखिए इसमें डाल दिया, ये हो गया। अभी मदरबोर्ड का पावर कनेक्शन करेंगे। ये देखिए SMPS से आने वाला कनेक्टर यहाँ पर लगा दिया। उसके बाद V-कोर का सप्लाई ये सॉकेट से हम लोग डालेंगे। ये लग गया आपका V-कोर सेक्शन का सप्लाई। अभी आपका सारे वायरिंग मतलब सारे कनेक्शन सही हुआ। अभी ये PC का सारे वायरिंग या सारे कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अभी आप लोग को जो काम करना है फ़ैन से सबको हटा देना, क्योंकि फ़ैन में लगने से आपका फ़ैन घूमेगा नहीं, प्रोसेसर भी हीट होगा, इससे कंप्यूटर शट डाउन भी हो जाएगा। तो ये देखिए हम लोग सारे कनेक्शन रेडी कर दिया। अभी ये PC को ऑन करने से ऑन हो जाएगा। चलिए हम लोग ऑन करके देखते हैं। अभी देखिए SMPS में पावर केबल डाल देते हैं। देखिए पावर केबल डाल दिया। अभी ऑन ऑफ स्विच प्रेस करके देखेंगे PC घूम रहा है। ये देखिए फैन घूम रहा है। तो आप लोग का PC असेंबल कंप्लीट हुआ। अभी हम लोग जो असेंबल किया वो PC में मॉनिटर डाल के देखेंगे
डिस्प्ले आता है कि नहीं, हमारा असेंबल ठीक हुआ कि नहीं। तो VGA केबल डाल दिया, VGA कनेक्शन डाल दिया यहाँ पर। अभी PC ऑन करके देखेंगे। चलिए PC को ऑन कर दिया। अभी हम लोग देखते हैं। ये देखिए ग्राफिक्स भी आ गया। आई होप कि ये क्लास आप लोग को समझ में आया। आप लोग इजीली कोई कंप्यूटर को असेंबल कर पाएंगे एक क्लास होने के बाद। आई होप कि ये क्लास आप लोग को अच्छा लगा। आप लोग अभी इजीली कोई भी कंप्यूटर को असेंबल कर पाएंगे। अच्छा लगे तो हम लोग का चैनल में बने रहिए और हम लोग का नेक्स्ट वीडियो देखते रहिए। थैंक यू।